थोड़ा सा टाइम मिलेगा, ठीक है। चलिए, ये कब से मसला है सारा? ये कुछ 5-6 माह हो गए। ब्लड प्रेशर शुगर तो नहीं है? शुगर कोई नहीं, बीपी आई होता। कानों में शोर है? शोर बड़ा है ढेर, तो उस दवाई ना हो, थोड़ा आराम है थोड़ा मीठा। नज़ला जुकाम गला खराब हो तो ऐसे कान के पर्दों के पीछे ना, जैसे ये नजर आ रहा है पीला सा, ऐसा रेशा बन जाता है। अब रेशा जब ज्यादा होता है तो कान के पर्दे के ऊपर दबाव डालता है, उस दबाव की वजह से दर्द होता है, ठीक है। अब सीधे कान में ज्यादा है, उल्टे कान में आप समझ लो कि इतना मामूली सा है, थोड़ा सा ऐसे, ठीक है, और सीधे में ज्यादा है। तो आपने कान में कोई तीली नहीं मारनी, कान में पानी नहीं डाल देना, और कोई ऐसी चीज नहीं खानी जिससे नज़ला जुकाम गला खराब हो, ठीक है।